हेलो गाइस, कैसे हो आप सभी। आई होप अच्छे होंगे। तो गाइस, मेरी पिछली वीडियो पे काफ़ी कमेंट आए, आप लोगों को भी काफ़ी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है, ठीक है, अपनी बाइक में NS 160 BS6। ठीक है, तो मैं आपको इन सब के सॉल्यूशन बताऊंगा या किस वजह से ये चीज़ें हो रही हैं, उन चीज़ की भी, कि आपको आगे ध्यान रहे कि आप ये चीज़ गलती ना करें। अगर चाहे मिसिंग की प्रॉब्लम है, चाहे आपके साउंड आ रहा है इंजन में से, या कोई भी ऐसी प्रॉब्लम है, उस हर एक चीज़ का सॉल्यूशन बताऊंगा मैं, या ये किस वजह से होती है। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। Closed doors, I'm a fool for your love. अगर आपको मिसिंग की भी मतलब प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है, उसके आप रीज़न सुन लो। ठीक है, अगर आप 2.5 लीटर पेट्रोल ऊपर रखते हो, अपने फ्यूल पंप से ऊपर रखते हो, ठीक है, आपकी गाड़ी में डला रहता है, तो आपके फ्यूल पंप में कोई दिक्कत नहीं आनी, क्योंकि फ्यूल पंप आपका खाली नहीं चल रहा है। ठीक है, फ्यूल है टैंक में, आपके कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, और फिर चीज़ हो जाती है, अगर आप फ्यूल नहीं डलवा रहे हो, ठीक है, या 50-100 का या 150 का ऐसे कर करके आप चलाते हो गाड़ी को, तो आपके फ्यूल पंप आपको अभी नहीं तो बाद में दिक्कत देना स्टार्ट कर देगा, और फिर ये आपकी बड़ी प्रॉब्लम हो जाएगी। कम से कम 2,500-3,000 या 5,000 के करीब में की रेंज तक में आपका फ्यूल पंप चेंज होगा, काफ़ी खर्चा बैठ जाएगा। अगर आपकी गाड़ी वारंटी में है तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, क्योंकि वो सर्विस सेंटर वाले आपको फ्री ऑफ कॉस्ट चेंज करके देंगे। दूसरी प्रॉब्लम आती है अपडेट की। ठीक है, अगर आपकी गाड़ी अपडेट मांग रही है, ठीक है, अगर आप सेल्फ मारते हो और ये जो आपका इंजन लाइट है ये आपको शो हो रहा है, ठीक है, या तो आपकी गाड़ी में कोई वायर वगैरह में या किसी चीज़ में छोटी मोटी प्रॉब्लम है, ठीक है, या आपकी गाड़ी मांग रही है अपडेट। ठीक है, अगर अपडेट आप नहीं कराओगे या ये आपका जल रहा है, आप तब भी ड्राइव करते रहोगे, तो जो आपका ECU सिस्टम है वो सही से काम नहीं करेगा और आपकी गाड़ी मिसिंग करना स्टार्ट करेगी बीच बीच में। और इसका तीसरा मेन रीज़न है कार्बोरेटर का। मेरे साथ में कार्बोरेटर वाला हुआ था, मेरी गाड़ी को ज़्यादा टाइम नहीं हुआ, मेरी गाड़ी करने लग गई मिसिंग। वो कह रहे कि आप फ्यूल कौन सा डलवाते हो, मैंने कहा नॉर्मल भी डलवा लेता हूँ और एक्स्ट्रा प्रीमियम भी डलवा लेता हूँ। वो कह रहे कि इसमें फ्यूल डलवाया करो एक्स्ट्रा प्रीमियम। मैंने कहा ठीक है। आज के टाइम में 11,000 किलोमीटर में इसे चला चुका हूँ, मुझे कोई दिक्कत नहीं आई। ठीक है, तो ये 3 प्रॉब्लम्स या 3 ये चीज़ें हो सकती हैं आपकी गाड़ी में कि आपकी गाड़ी मिसिंग कर रही है। ठीक है, तो अब शायद आप समझ गए होंगे सही से कि मिसिंग करने के मेन रीजंस क्या हो सकते हैं, ये 3। ठीक है, तो कभी भी ऐसी चीज़ें आपको फेस करनी पड़े तो घबराओ मत, इतना कुछ नहीं है, आपको कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है। अगर मिसिंग कर रही है या तो अपडेट करा लो, अगर उससे भी कुछ नहीं हो रहा है तो फ्यूल पंप एक बार चेक करा लो, अगर उससे भी कुछ ना हो तो कार्बोरेटर वो अपने आप चेक कर लेंगे और आपकी गाड़ी सही से वर्क करने लगेगी। अब बात करते हैं इंजन साउंड की। ठीक है, मेरी गाड़ी में मुझे साउंड फेस करना पड़ा था जब मैं फुल्ली थ्रोटल देके पहली दूसरी गियर में गाड़ी को भगाता था, तो मुझे इंजन में से कट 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 साउंड शो होता था। ठीक है, मैं सर्विस सेंटर गया लेके, वो लोगों ने तो हाथ खड़े कर लिए, कह रहे सर कोई दिक्कत नहीं है आप चलाओ। मैंने कहा ठीक है। तो क्या हुआ, मैंने इसकी 3rd सर्विस बाहर से करवाई। ठीक है, क्योंकि मेरी 3rd सर्विस के मंथ सर्विस सेंटर से ख़त्म हो गए थे, तो वो कह रहे सर आपकी 4th सर्विस होगी, वो भी पैड होगी। मैंने कहा सर तो मुझे नहीं करानी, मैंने तीसरी सर्विस इसकी बाहर से करा ली। जब मैंने बाहर से करवाई ना, जब मैंने इसका इंजन ऑयल चेंज कराया 2nd सर्विस के बाद, मैंने जब इसे चेंज कराया इंजन ऑयल म्यूचुअल का एक है 20W40। ठीक है, मैंने 1 लीटर का इसमें डलवाया, अभी मैं इसको 13-14 हज़ार पे इसको मैं टॉपअप करवाऊँगा। तो जब वो मैंने चेंज कराया, जब मेरी गाड़ी वो इंजन ऑयल जब इसमें डला, उसके बाद मुझे भाई सीरियसली बता रहा हूँ, मुझे मेरी गाड़ी में से कोई साउंड अभी फेस नहीं करना पड़ रहा है, जब मेरी तीसरी सर्विस हो गई थी उसके बाद। ठीक है, तो अगर आपकी बाइक में भी कोई अभी आपको साउंड फेस करना पड़ रहा है ना इंजन में से, जब आप रनिंग कर रहे हो 1st गियर में, 2nd गियर में फुल्ली थ्रोटल के साथ कोई भी साउंड आ रहा है, तो बेफिक्र रहो। अगर वो कंपनी वाले भी नहीं समझ पा रहे हैं तो 3rd सर्विस आपने नहीं करवाई है ना, तो वो करवा लो अच्छे से, और मतलब इंजन ऑयल कोई डलवाओ तो बढ़िया से बढ़िया डलवाना। ठीक है, और अगर आपको कोई जानकारी चाहिए हो ना अपनी बाइक से रिलेटेड NS 160 BS6, ठीक है, या कोई भी प्रॉब्लम आपको फेस करनी पड़ रही है, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट किया करो, तो मैं आपको उसका सोल्यूशन बताऊंगा, जितनी मुझे नॉलेज है या मैं जितनी कवर करके आपको सोल्यूशन बता सकता हूँ। ठीक है, कुछ भी हो तो मुझसे आप शेयर किया करो, और यार वीडियो को प्लीज़ लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दिया करो। मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि मुझे ना मोटिवेशन नहीं मिलता, मैं इसलिए बहुत कम वीडियोस बनाता हूँ इन सब चीज़ों पे। वो मुझे बनानी पड़ी क्योंकि मेरी पिछली वीडियो पे काफ़ी कमेंट आए, मैंने कहा यार अगर मैं ऐसे कमेंट बॉक्स में समझाता रहूँगा तो मैं समझाता ही रहूँगा, तो मैंने इसलिए उसके ऊपर एक सेपरेट वीडियो बनाई है। ठीक है, तो मुझे मोटिवेशन सही में नहीं मिलता, आप लोग लाइक करते नहीं हो, सब्सक्राइब करते नहीं हो, तो इसीलिए मैं वीडियो भी कम बनाता हूँ। तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब किया करो। तो फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।